तो नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं। नवरात्रि में मैं चाहता हूँ 9 ग्रह आपके साथ होंगे जब प्रभु का साथ होगा। हर दिन हर पल मैं यही चाहता हूँ कि आपका आने वाला पल अच्छा हो और मुझसे जुड़िए। देखिए, जितने भी चीज़ें आप लोग देखते हैं वो प्रकृति दिखा रही है। वाटर पार्क में कहीं भी जाना हो 9455572539 9455725392 मेरे द्वारा आप जाएंगे तो आपको डिस्काउंट ज़्यादा मिलेगा। तो आपके पैसे बचाना चाहता हूँ और वो पैसा आपके हित में मैं लगा रहा हूँ। तो देखिए, शनि महाराज जी का कौवा कैसे खा पी रहे हैं। तो मैं शंख बांसुरी बजाता हूँ, सब आ जाते हैं। बहुत सारी वीडियो है, सारे ईगल नमस्ते किए हुए हैं।